देशावरी आपके लिए मार्केट में लेकर आया था SR3 और इस कफ सिरप को 12 साइंटिस्ट की टीम ने CSIR लखनऊ में डेवलप किया। देखा गया है कि लखनऊ के जो वरिष्ठ फिजिशियन हैं उन्होंने इसको सीमैप से रिक्वेस्ट करके और कफ सिरप को मंगाया और उन पेशेंट पे दिया और उन पेशेंट पे जब हम लोगों ने ट्रायल करा तो इस सिरप से बहुत जल्दी आराम आया पेशेंट को। और इसकी खासियत ये है ये नेचुरल इंग्रेडिएंट बेस्ड है एंड ये कफ सिरप काफ़ी ड्राइनेस को काफ़ी कम करता है, काफ़ी अच्छा यूजफुल है।